गुड इवनिंग फ्रेंड्स। आज आपके सामने मैं एक यामाहा का डबल कैसेट डेक दिखाने जा रहा हूँ, जिसका मॉडल नंबर है KXW321। KXW321 यामाहा नेचुरल साउंड कैसेट डेक हूँ। तो इसकी ऑडियो क्वालिटी जो है बहुत ही अच्छी है, बेहतरीन ऑडियो क्वालिटी है इसकी। ज़्यादा देर तक तो मैं इसे चला नहीं पाऊँगा। ये देखिए, इसका ये जो है रिवाइंड है, स्टॉप, इसका फॉरवर्ड है। और अगर आपको इसको ऑटो रिवर्स करनी है तो आप इसको ऑटो रिवर्स भी कर सकते हैं डायरेक्शन से। ठीक है, तो ये फैसिलिटी है। अब मैं इसका दूसरा कैसेट डेक को भी चला के दिखा देता हूँ। मैं भी अक्सर काफ़ी सारे वीडियोस देखते रहता हूँ यही सब का। तो मुझे ऐसा का बहुत कम नज़र आता है कि जो यूट्यूब में वीडियोस जो आते हैं तो वो रिकॉर्डिंग करके बहुत कम इंसान दिखाते हैं। तो मैं कोशिश करता हूँ कि आपको कुछ रिकॉर्डिंग करके भी दिखा दूँ। ये दूसरे डेक में इसका प्लेबैक, स्टॉप, फॉरवर्ड, स्टॉप, रिवाइंड। फिर से मैं प्ले कर रहा हूँ, डायरेक्शन। ये है। तो अब इस पार्ट में जो है इसमें रिकॉर्डिंग प्लेबैक की ऑप्शन है। तो मैं एक काम करता हूँ, ये कैसेट को निकाल के मैं फिर इसको इस में डालता हूँ और कोई एक ब्लैंक कैसेट जो है उसको मैं इसमें डालता हूँ। ठीक है, इसको डाल के एक बार रिकॉर्डिंग करने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो इसके लिए हमको क्या करना होगा, हाई स्पीड डबिंग में भी हम कर सकते हैं। तो हाई स्पीड एक बार इसको हम प्रेस करते हैं। तो ये हाई स्पीड में डबिंग हो रही है फ्रेंड्स। ठीक है, अब मैं इसको स्टॉप कर लेता हूँ। ठीक है, थोड़ी सी रिवाइंड कर लेता हूँ, प्ले करता हूँ। तो आप सुन सकते हैं बिल्कुल ओरिजिनल क्वालिटी में ये रिकॉर्डिंग हुई है अभी अभी, है ना। तो सेट बहुत ही अच्छी है। तो ये अगर किन्हीं को बाय करनी हो तो इसको पड़ जाएगी आपको 9000। जी बिल्कुल, 9000 रुपया इसका प्राइसिंग है। 9000 इसको पड़ जाएगी अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं। एनीवेज फ्रेंड्स, आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।